बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। होममेड फूड यूट्यूब चैनल में आपको खुशामदीद कहती हूँ। आज हम बना रहे हैं सब्ज़ चाय, जो कि बनाना बहुत ही आसान है। और सब्ज़ चाय के फ़वाइद ये हैं कि नज़ला, ज़ुकाम, खांसी के लिए बेहद मुफीद है। तो देखते हैं कि सब्ज़ चाय बनाने के लिए हमें किन चीज़ों की ज़रूरत है और ये कैसे बनाई जाती है। पानी ले लिया है हमने, सब्ज़ पत्ती, अदरक के 3 टुकड़े लिए हैं, लेमन, दालचीनी के 2 टुकड़े लिए हैं और सौंफ। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम एक बर्तन में पानी डालेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। और इसमें शामिल करेंगे दालचीनी, सौंफ, अदरक और इसे उबाल आने तक पकाएंगे। अल्हम्दुलिल्लाह पानी को उबाल आ गया है। अब हम इसके अंदर जो है सब्ज़ पत्ती शामिल कर देंगे और चूल्हा हमने बंद कर देना है और इसे 5 मिनट के लिए हम ढक देंगे। माशाल्लाह हमारी सब्ज़ चाय जो है वो तैयार हो चुकी है। अब हम इसे जो है कप्स में निकाल लेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। माशाल्लाह हमारी ये सब्ज़ चाय बहुत ही अच्छी सी तैयार हो गई है। आप इसमें लेमन भी डाल सकते हैं, शुगर भी डाल सकते हैं, जिस तरह आप अपने टेस्ट के मुताबिक इसे पी सकते हैं। और जो इस तरह अभी हमारे मुल्क में जो वबा फैली हुई है कोरोना वायरस जैसी, मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला हम सबको इससे महफूज रखे। उसके लिए बेहद मुफीद है। आप नज़ला, ज़ुकाम, खांसी में ख़ुद भी पिएं, बच्चों को भी पिलाएं। इसके कोई साइड इफ़ेक्ट्स नहीं हैं, सेहत के लिए बहुत अच्छी है। अगर आपको ये मेरी वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक कीजिएगा और शेयर कीजिएगा फ्रेंड्स और फैमिली मेम्बर्स के साथ, और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।